أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم أو متعلم جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے محترم حاضرین کرام ہر قسم کی تعریف و توصیف بزرگی اور بڑائی اس اللہ کے لیے ہے جو رب العالمین ہے الحمدللہ رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہر پالنہار ہے الرحمن الرحیم جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے مالک یوم الدین جو یوم جزا کا مالک ہے بدلے کے دن کا مالک ہے بعدہ درود و سلام ہو اللہ رب العالمین کے تمام نبیوں رسولوں پیغمبروں پر اور خاص طور پر ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرین کرام اگر اس محفل میں اس مجلس میں ایک سوال کیا جائے اور پوچھا جائے کہ ذرا بتائیے کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے اگر پوچھا جائے اس محفل میں کہ ذرا یہ بتائیں کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے سب سے بڑا ایشو کیا ہے تو کوئی یہ جواب دے گا کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ دہشت گردی ہے یہ ٹیررزم آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ سب سے بڑا ایشو ہے کہ آئے دن ہم اخباروں میں نیوز پر ٹی وی میں دیکھتے ہیں سنتے ہیں پڑھتے ہیں کہ اس دہشت گردی کا آئے دن لاکھوں کروڑوں لوگ شکار ہو رہے ہیں کوئی یہ کہے گا کہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ آج کی مہنگائی ہے کہ اس مہنگائی نے تو غریبوں کا جینا محال کر رکھا ہے
कोई ये कहेगा कि आज के दौर का सबसे बड़ा मसला ये कसाफत, ये आलूदगी है कि इस फिजा में इंसान का सांस लेना भी मुहाल हो गया है। इस फिजा में तरह तरह की बीमारियां घूम रही है, गर्दिश कर रही हैं, चक्कर खा रही हैं और इंसान का सांस लेना भी मुहाल हो गया है। कोई कहेगा ये बढ़ती हुई आबादी आज के दौर का सबसे बड़ा मसला है। कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, लेकिन अगर हकीकी मानों में गौर किया जाए, ठंडे दिलो दिमाग से सोचा जाए और तदब्बुर और गौर किया जाए तो ये मसले कुछ भी नहीं है, ये मसले कुछ भी नहीं है। अगर कोई मसला है इस दौर का, अगर सबसे बड़ा मसला है, तो वो ये है कि इंसान अपनी हकीकत को भूल चुका है। इंसान इस दुनिया की हकीकत को भूल चुका है, वो अपनी हकीकत को सही मानों में समझ ही नहीं पा रहा है। और इस दुनिया की हकीकत क्या है वो समझ ही नहीं पा रहा है। सबसे बड़ा मसला आज के दौर का इंसान का सबसे बड़ा मसला यही मसला है कि वो अपनी हकीकत को भूल चुका है, अपनी हकीकत को सही मानों में वो समझ नहीं पा रहा है और इस दुनिया की हकीकत को और हैसियत को नहीं समझ पा रहा है। आइए देखते हैं कि इस दुनियावी जिंदगी की हकीकत क्या है और इंसान की हकीकत क्या है। आइए उस किताब से इस सवाल का जवाब तलब करते हैं, जवाब तलाश करते हैं उस किताब से कि जिसके बारे में कहा अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी, कि ये वो किताब है जिसके अंदर शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं। दुनिया का कोई भी राइटर, दुनिया का कोई भी मुसन्निफ, दुनिया का कोई भी मुअल्लिफ अपनी किताब के बारे में ये दावा नहीं कर सकता कि मेरी किताब के अंदर शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं है। कोई भी दुनिया का बड़े से बड़ा राइटर, लेकिन इस कुरान का लिखने वाला, इस कुरान को उतारने वाला बबांगे दोहल ये ऐलान करता है ज़ालिकल किताब ला रैब फी, कि ये वो किताब है कि जिसके अंदर शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं। तो आइए इस कुरान के अंदर हम तलाश करते हैं और इस सवाल का जवाब तलाश करते हैं कि आखिर इस दुनियावी जिंदगी की हकीकत क्या है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लअबु व लहु व ज़ीना व तफाखुरुम बैनकुम व तकासुरुम फिल अमवाली वल औलाद कमसलि गैसिन अअजबल ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور। इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लअबु व लहु व ज़ीना, एक हकीकत इस दुनिया की अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताई कि लोगों जान लो ये दुनियावी जिंदगी लअबु व लहु व ज़ीना खेल कूद है, वजीना और जेबो जीनत और आयश है, रंगीनियां है। वतफाखुरुम बैनकुम, और एक और हकीकत बयान की कि बाहम एक दूसरे पर फख्र करना है। एक हकीकत यह बयान की कि यह दुनियावी जिंदगी खेल कूद तमाशा है, जेबो जीनत है। खेल कूद क्या होता है जानते हैं आप लोग? आपने देहातों में देखा होगा
कि बच्चे रेत से मिट्टी से मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाते हैं, मुख्तलिफ़ घर बनाते हैं, लेकिन जब उनके वालिदैन उन्हें आवाज़ देते हैं तो वो अपनी बनाई हुई चीज़ों को लात मार कर चले जाते हैं। ये होती है खेल की हकीकत कि एक खिलौने के इर्द गिर्द चंद बच्चे जमा होते हैं, कुछ देर के लिए, कुछ घड़ी के लिए उसके इर्द गिर्द से जी बहलाते हैं, लेकिन जब उनके वालिदैन का बुलावा आता है तो वो उसे छोड़ कर चले जाते हैं और थक हार कर घर बैठ जाते हैं। तो इस दुनियावी ज़िंदगी की हकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत करीमा में बताई कि ये दुनियावी ज़िंदगी खेल कूद और तमाशा है। एक और हकीकत बयान की, वतफाखुरुम बैनकुम, और बाहम एक दूसरे पर फख्र करने का नाम दुनियावी ज़िंदगी है। वतकाथुरुम फिल अमवाल वल औलाद, और मालो दौलत और औलाद में एक दूसरे से आगे बढ़ने का नाम ये दुनियावी ज़िंदगी है। ये दुनियावी ज़िंदगी मालो दौलत में, औलाद में एक दूसरे से सबकत ले जाने का नाम है, और इसके अलावा कुछ नहीं है दुनियावी ज़िंदगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी पर बस नहीं किया। अगर बात समझ में नहीं आई तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मिसाल, प्यारी सी मिसाल देकर समझाई। كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनियावी ज़िंदगी की मिसाल उस बारिश से दी कि जिस बारिश से उगने वाला पौधा अजब अल-कुफ्फार नबातु, कि किसान को भा जाता है जब वो पौधा निकलता है, उगता है, तो किसान को बड़ी खुशी होती है और बहुत खूबसूरत लगता है, हरा भरा बहुत खूबसूरत लगता है। ثم يهيج فتراه مصفرا, फिर एक वक्त आता है कि वो पौधा खुश्क होने लगता है। एक वक्त था कि वो पौधा उगा, निकला तो किसान को बहुत भा गया, किसान उसे देखकर खुश होता है, लेकिन एक वक्त आता है ثم يهيج, फिर वो खुश्क होने लगता है। فتراه مصفرا, फिर तुम उसे देखते हो कि वो जर्द पड़ने लगता है। जब वो उगा था तो हरा भरा था, फिर खुश्क होने लगा, फिर उसके बाद जर्द पड़ गया। ثم يكون حطاما, फिर आखिरकार उसका अंजाम ये होता है कि वो रेजा रेजा हो जाता है, यानी आखिर में उसका अंजाम ये होता है कि वो इस हालत पर पहुंच जाता है, रेजा रेजा हो जाता है, और इस हालत पर पहुंच जाता है कि देखने वाला तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इस कभी यहाँ पर एक पौधा हरियाली रही होगी। और आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वफिल आखिरति अज़ाबुन शदीद, इस दुनियावी ज़िंदगी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी मिसाल देकर बताया, बात समझाने की समझाए कि इस दुनियावी ज़िंदगी की मिसाल ऐसी है कि जैसे बारिश से उगने वाला पौधा जब वो उगता है तो किसान को, माली को बहुत भा जाता है, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन फिर वो खुश्क होता है, खुश्क होने के बाद फिर उसमें जर्दी आ जाती है, जर्द पड़ जाता है, और एक वक्त ऐसा आता है कि वो रेजा रेजा तबाह बर्बाद हो जाता है। तो इस दुनियावी ज़िंदगी की मिसाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हकीकत बयान कर दी, कहा कि ये दुनिया अभी बहुत अच्छी लग रही है लेकिन एक वक्त आएगा कि चले ख़त्म हो जाएगी। फिर आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वफिल आखिरति अज़ाबुन शदीद, और आखिरत में सख्त अजाब है।
उन लोगों के लिए जिन्होंने इस दुनिया ही को सब कुछ समझ लिया है, उन लोगों के लिए सख्त अजाब है। وَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से मग़फ़िरत है और उसकी खुशनुदी और रजामंदी है उन लोगों के लिए जिन्होंने इस दुनिया की हकीकत को समझ लिया और इस दुनिया को सब कुछ नहीं समझा। और आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और हकीकत इस दुनिया की बताई, وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक बहुत बड़ी हकीकत बयान कर दी इस आयत के अंदर कि इस दुनिया की हकीकत सिर्फ और सिर्फ ये है कि एक धोखे का सामान है। आइए एक और आयत में देखते हैं इस दुनिया की हकीकत क्या है। ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون। जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, जब जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, तो उस वक्त का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नक्शा खींचा और फरमाया, वनादा अस्हाबुन नारी अस्हाबल जन्ना, कि जहन्नम वाले आवाज लगाएंगे, जन्नत वालों को पुकारेंगे और कहेंगे, अन अफीदू अलैना मिनल कि हमें थोड़ा पानी दे दो ताकि ये हमारी जो तकलीफ़ है थोड़ी इसमें कमी आ जाए। अल्लाहु अकबर, तकलीफ़ों की ताब नहीं ला सकेंगे और वो जन्नतियों से सवाल करेंगे, उनसे पानी की मांग करेंगे, अन्नफीदु अलैना मिनल मा कि थोड़ा सा पानी हमें भी दे दो ताकि हमारी तकलीफ में कुछ कमी वाक़े हो जाए, औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, या उन चीज़ों में से हमें अता कर दो जो नेमतें तुम्हें जन्नत में मिली हुई है उसमें से ही कुछ अता कर दो ताकि हमारी कुछ तकलीफ कम हो। अल्लाह ताला हमें जहन्नम से बचाए। अल्लाहु अकबर, जन्नती कहेंगे, इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन दोनों चीज़ों को तुम पर हराम किया हुआ है, आज के दिन रोक कर रखा है। और कैसे काफिरों पर, कैसे इनकार करने वालों पर, आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अल्लज़ीन इत्तखज़ू दीनहुम लहवन वलअबा, उन काफिरों के लिए, उन काफिरों पर जिन्होंने अपने दीन को खेलकूद बना रखा था, वगर्रतुमुल हयातुद्दुनिया, और ये दुनियावी जिंदगी ने उन्हें धोखे में डाल रखा था। तो इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनियावी जिंदगी की हकीकत बयान की कि ये दुनिया धोखा है, और आखिरत का नक्शा खींचकर जन्नती की और जहन्नम के दरमियान जो गुफ्तगू है उसको पेश करके ये बताने की कोशिश की है कि ये दुनियावी जिंदगी धोखा है। فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ
और आज के दिन हम उन्हें भुला देंगे ऐसे ही जैसे उन्होंने आज के दिन को भुला दिया था, यानी आखिरत को भुला दिया था और दुनियावी ज़िंदगी में पड़े हुए थे, दुनिया ही को सब कुछ समझ लिया था। आइए एक और आयत में इस दुनियावी ज़िंदगी की हकीकत समझते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा हाज़िही अल हयातु दुनिया अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस दुनियावी ज़िंदगी की हकीकत सिर्फ यह है कि ये खेल और कूद है, और हकीकी मानों में अगर कोई ज़िंदगी है तो वो आखिरत का घर है, आखिरत की ज़िंदगी है। लौ कानू यअलमून, काश ये लोग जान लेते इस हकीकत को। अब आइए इस दुनियावी ज़िंदगी की एक और हकीकत सुनते हैं। इन आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया की हकीकत बयान की कि ये दुनिया धोखे का सामान है, और एक और आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, कि हम तुमको जरूर बजरूर आजमाएंगे, कभी खौफ से आजमाएंगे, दुश्मनों का खौफ तुम पर तारी हो जाएगा। وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, कभी मालो दौलत में कमी कर तुम्हें आजमाया जाएगा। والانفس والثمرات, कभी जानों के जरिए तुम्हें आजमाया जाएगा, कभी किसी अजीज का आपके इंतकाल हो जाएगा, उसकी मौत से आपको आजमाया जाएगा, कभी आपके बेटे का इंतकाल हो जाएगा, उसके जरिए आपको आजमाया जाएगा, कभी आपके वालिदैन का इंतकाल हो जाएगा, उससे आपको आजमाया जाएगा। وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, और सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। तो एक हकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनियावी ज़िंदगी की बताई कि ये दुनिया धोखे का सामान है, और इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया की हकीकत ये बताई कि ये दुनिया इम्तिहान गाह है, आजमाया जाएगा आपको। وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, वही वो ज़ात है जिसने ज़मीन व आसमान को छः दिनों में पैदा किया, इस हाल में कि उसका अर्श पानी पर था। لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, और इस पैदाइश और ये ज़मीन व आसमान की तख्लीक का मकसद ये था, لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, ताकि वो तुम्हें आजमाए, तुम्हारा इम्तिहान ले कि देखिए कि तुम में बेहतर अमल करने वाला कौन है, अच्छा अमल करने वाला कौन है। तो इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनियावी ज़िंदगी की हकीकत बताई कि ये दुनियावी ज़िंदगी इस कायनात की तख्लीक का मकसद यही है कि वो इंसानों को आजमाए।